नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीलम। वेलकम टू मॉम की डायरी। आज का वीडियो एक हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत टाइम से मुझे पेरेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम एक ऐसा वीडियो बनाइए जिसमें कि आप बताएं कि सर्दी खांसी जुकाम अगर बच्चे को हो जाए तो क्या घरेलू उपाय वो कर सकते हैं। तो आज मैं लेकर आ गई हूँ वो वीडियो। इसमें मैंने वो घरेलू उपाय बताए हैं जो मैंने खुद पर्सनली आजमा के देखे हैं और इन उपायों से बिलीव मी काफ़ी बच्चे को आराम मिलता है। विवान 1.5 साल का हो चुका है और इस 1.5 साल के पीरियड में उसे लगभग 3-4 बार माइल्ड सर्दी खांसी जुकाम हुआ था, जिसमें हमने कोई एंटीबायोटिक, कोई फीवर की दवा या कोई दवा किसी भी तरह की नहीं ली थी। हम हॉस्पिटल भी नहीं गए थे, हमने सिर्फ घरेलू उपाय किए थे और 3-4 दिन में विवान अपने आप ठीक हो गया था। तो मैंने सोचा ये ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहली जो कंडीशन है, अगर बच्चा 1 महीने से कम है। अगर बच्चा 1 महीने से कम है तो वो जो उम्र होती है बहुत सेंसिटिव होती है। इस दौरान अगर बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है तो आपको कोई घरेलू उपाय नहीं करना, आपको इमीडिएटली बच्चे को हॉस्पिटल ले जाना है, क्योंकि इतनी छोटी उम्र में बच्चे का जो सर्दी खांसी जुकाम है बहुत ही जल्द निमोनिया का रूप धारण कर लेता है, स्पेशली अगर मौसम सर्दी या बारिश का है तो अगर 1 महीने से कम के बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम की परेशानी हो गई है तो आप इमीडिएटली हॉस्पिटल जाइए। कोई घर पे उपाय करने की जरूरत नहीं है इतने छोटे बच्चे में। अब सेकेंड बात करते हैं कि अगर बच्चा 1 महीने से ऊपर है, 1 महीने के बाद काफी बच्चे की इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है, तो माइल्ड अगर सर्दी खांसी जुकाम घर में हो जाएगा तो हम उसे घरेलू रेमेडी से ही ट्रीट कर सकते हैं। लेकिन घरेलू रेमेडी से ट्रीट करने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि कब आपको घरेलू रेमेडी बंद कर देनी है और हॉस्पिटल जाना है। तो 3 केसेस में आपको घरेलू रेमेडी बंद कर देनी है और हॉस्पिटल जाना है। अगर बच्चे की सर्दी खांसी जुकाम में 3-4-5 दिन आप लगातार 5 दिन तक आपने घरेलू रेमेडी देके देख ली है, लेकिन फिर भी कोई आराम नहीं हुआ है, फिर भी सर्दी खांसी जुकाम या बच्चे का डिस्कम्फर्ट जो है वो बढ़ता जा रहा है और कम होने का नाम नहीं ले रहा है, तब आपने हॉस्पिटल जाना है। बिकॉज इन दैट केस डॉक्टर्स प्रॉपर जांच करके, प्रॉपर उसकी एक्सरे वगैरह लेके ये देखेंगे कि कहीं बच्चे को निमोनिया तो नहीं है, और अगर नहीं है तो एंटीबायोटिक्स दिए जाएंगी। सेकंड, अगर बच्चे को हाई फीवर चल रहा है, अगर बच्चे को 100 से ऊपर बुखार चल रहा है, 101 बुखार है सर्दी खांसी जुकाम के साथ, तो भी आपको कोई घरेलू उपाय नहीं करना है, आपको डॉक्टर के पास जाना है। तीसरी जो कंडीशन है, अगर बच्चे को सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही है, बच्चे का जो ब्रीदिंग रेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, अगर आप काउंट करेंगे चेस्ट की मूवमेंट तो वो कहीं ना कहीं 40 से ऊपर होता है पर मिनट। नॉर्मली 40 तक रेट होता है और धीरे धीरे वो उम्र के साथ कम होता जाता है, लेकिन अगर 40 से 60 के बीच में रेस्पिरेशन रेट है, छाती की मूवमेंट का जो रेट है पर मिनट, दैट मीन्स बच्चे को सिग्निफिकेंट सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए इन तीनों कंडीशंस में। अगर बच्चा नॉर्मल है, माइल्ड सी सर्दी खांसी जुकाम है, तो अब हम बात करते हैं क्या क्या घरेलू उपाय करेंगे। सबसे पहला जो घरेलू उपाय है वो है ब्रेस्ट फीडिंग। बच्चे की उम्र चाहे कुछ भी हो, ब्रेस्ट फीडिंग को आपको इस दौरान इंक्रीज कर देना है। ब्रेस्ट फीडिंग एक तो इम्यूनिटी बढ़ाएगी और दूसरी चीज़ ब्रेस्ट फीडिंग से बच्चा हाइड्रेटेड रहेगा। ये दोनों ही चीज़ें सर्दी खांसी जुकाम के दौरान बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो मैंने भी विवान को जब सर्दी हुई तो ब्रेस्ट फीडिंग की जो उसकी फ्रीक्वेंसी है वो इंक्रीज़ कर दी थी। आप चाहे तो 1-2 सॉलिड फूड को कम कर दीजिए, या बच्चा 6 महीने से कम है तो उसे बार बार जितना भी डिमांड करे ब्रेस्ट फीडिंग कराइए। तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल स्टेप है। सेकेंड जो स्टेप है, मेंटेन द हाइड्रेशन ऑफ द बेबी, यानी कि अगर बच्चा 6 मंथ से ऊपर है और लिक्विड्स सॉलिड्स फूड लेने लग गया है तो उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड फूड्स देने हैं। अब ये फूड क्या हो सकते हैं? ये फूड जैसे कि खिचड़ी हो सकती है, सूप्स हो सकते हैं, सूप में भी पानी रहेगा, थोड़े थोड़े सिप्स ऑफ वाटर आप टाइम टाइम पे दे सकते हैं। तो ये हाइड्रेशन मेंटेन करने में बहुत हेल्प करेगा लिक्विड फूड्स। लिक्विड फूड में सूप, खिचड़ी या फिर थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी आप दीजिए, नॉर्मल पानी मत दीजिए, थोड़ा सा पानी को अच्छे से उबाल के, और जब वो गुनगुना हो जाए तो वो चीज़ बच्चे को आपने देनी है। ये है हमारा सेकेंड स्टेप। थर्ड स्टेप जो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा हेल्प करता है बच्चे को कंफर्ट प्रोवाइड करने में, वो है स्टीम देना बच्चे को। स्टीम यानी कि भाप। अगर आप भाप देते हैं, जिस बच्चे को कोल्ड या कॉफ है तो उसे काफ़ी आराम मिलता है। अगर उसकी नोज़ ब्लॉक है तो वो भी उससे रिलीव
हो जाती है और बच्चा खाना खाने लग जाता है। अगर नोज़ ब्लॉक रहती है तो बच्चा खाना भी कुछ अच्छे से नहीं खा पाता है। तो नोज़ को टाइम टाइम पे खोलना ज़रूरी है ताकि बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग और खाना खा सके। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आप दो चीज़ें कर सकते हैं। या तो आप बाथरूम में गर्म पानी को खुला छोड़ के बंद कर दें और उसमें भाप बन जाएगी, वहाँ पे फिर बच्चे को लेके बैठिए। या फिर मेडिकल स्टोर में स्टीमर भी आते हैं, तो एक अच्छी कंपनी का स्टीमर भी आप ले सकते हैं और बच्चे को दिन में 5 से 6 बार अगर आप स्टीम देंगे तो उससे बच्चे की नोज़ ब्लॉकेज खुल जाएगी और बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग या फिर दूसरे खाने आराम से खा पाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट थर्ड स्टेप है। फोर्थ स्टेप है सलाइन ड्रॉप्स। सलाइन ड्रॉप्स आपको ओवर द काउंटर मेडिकल स्टोर में भी मिल जाती है। सलाइन ड्रॉप्स में कुछ नहीं होता, इसमें सिर्फ ज़रा सी चुटकी नमक होता है पानी में मिला हुआ। तो ये क्या हेल्प करता है, बेसिकली बच्चे को जो सूं सूं करते रहते हैं ना, नाक बजती रहती है और कंजेशन रहता है, उसमें बहुत आराम मिलता है। तो वो 2-2 ड्रॉप्स आपको दिन में 3 से 4 बार हर नॉस्ट्रिल में डालनी होती है। उससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है और डॉक्टर्स भी नॉर्मल से कॉमन जो कोल्ड होता है, कॉफ होता है, इसमें यही प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये चीज़ आपको देनी है ताकि बच्चे को नोज़ ब्लॉकेज की वजह से, कंजेशन की वजह से जो डिस्कम्फर्ट हो रहा है उसमें आराम मिले। चौथी जो चीज़ है वो अब आते हैं हम खाने पे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सूप दे सकते हो आप, खिचड़ी दे सकते हो। इसके अलावा और एक चीज़ आपको देनी है वो है हल्दी वाला दूध। अगर बच्चा फॉर्मूला मिल्क पी रहा है तो उसमें जस्ट अ पिंच ऑफ हल्दी डाल दीजिए। अगर बच्चा नॉर्मल काऊ मिल्क पी रहा है तो उसमें भी जस्ट अ पिंच ऑफ हल्दी इतना डालना है कि बस वो जो कलर है दूध का वो हल्का पीला हो जाए और वो दूध बिल्कुल गुनगुना होना चाहिए। कभी भी ठंडा दूध देना ही नहीं है बच्चे को। विवान अभी 1.5 साल का हो गया, अभी तक वो गुनगुना ही दूध पीता है। ठंडा दूध एक्चुअली बच्चे को कभी देना ही नहीं है, चाहे कफ हो या चाहे नॉर्मल कंडीशंस हो। तो हल्दी वाला दूध बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। एक तो हल्दी गर्म होती है तो सर्दी खांसी से फाइट करती है, ऊपर से इसमें इम्यूनिटी भी बिल्ड होती है बच्चे की, और साथ ही साथ एंटीसेप्टिक है तो फाइट करती है इन्फेक्शंस के साथ। तो हल्दी वाला दूध आप ज़रूर दे के देखना। ये मेरा फेवरेट स्टेप था। जब भी माइल्ड सी सर्दी खांसी अगर विवान को हो रही होती थी तो मैं फटाक से उसके दूध में एक हल्की सी हल्दी डाली और उसको दे दिया। फिफ्थ जो स्टेप आपने करना है वो है हर्बल चाय आप बना के दे सकते हो। हर्बल चाय में अलग अलग तरह के हर्ब्स होंगे जो कि हमारी किचन में आराम से मिल जाते हैं, जो भी मसाले अवेलेबल हो। आपको क्या करना है कि 1 कप पानी लेना है, उसको उबालिए। उसमें आपने 1 लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च, जीरा, अजवाइन, ये सब थोड़ा थोड़ा डालना है, और 3-4 पत्ते तुलसी के, और साथ में 1 डली छोटी सी गुड़ की। तो ये 6-7 जो इंग्रेडिएंट्स है इन सबको इकट्ठा डाल दीजिए और जब तक पानी अच्छे से खौलने ना लगे तब तक उनको डाल दीजिए। तो इन सारी जो जड़ी बूटियों का जो सारे मसाले हैं इनका इसेंस उस पानी में आ जाएगा। तो इसे हम कहते हैं हर्बल चाय। ध्यान रखिए इसे बिल्कुल गर्म नहीं देना है। जब ये बिल्कुल ठंडा होके बिल्कुल गुनगुना हो जाए तब इसे बच्चे को थोड़ी थोड़ी सिप्स पूरे दिन में थ्रू आउट थोड़ा थोड़ा करके देते रहिए। इससे अगर बच्चे को खांसी है तो उसका सोर थ्रोट में काफ़ी आराम मिलता है और धीरे धीरे जो खांसी और सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम है वो काफ़ी ज़्यादा कम भी हो जाती है। इसके अलावा आप एक और रेसिपी है चाय की, उसमें थोड़ा सा पानी लेके उसमें थोड़ा सा हनी और आधा जूस आधा कटा हुआ नींबू का जूस डाल दीजिए। तो हनी और नींबू, इसका भी हर्बल चाय बच्चा पीता है तो वो भी काफ़ी आराम बच्चे को देता है। तो ये 2 रेसिपी हैं हर्बल चाय की, ये दोनों आप ट्राई करके ज़रूर देखना। काफ़ी आराम बच्चे को इसमें मिलता है, चाहे बच्चे की कुछ भी एज हो। तो आप थोड़ा थोड़ा करके हर्बल चाय थ्रू आउट द डे देते रहिए। नेक्स्ट स्टेप पे हम आते हैं वो है मसाज। मसाज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मसाज आप नॉर्मल मसाज भी कर सकते हो जिस भी तेल से आप कर रहे हो, लेकिन मसाज करते वक्त ये ध्यान रखना है कि जो रूम है वो बिल्कुल गर्म हो, उसका टेम्परेचर। और 2-3 चीज़ें हैं जिससे कि आप मसाज कर सकते हो, वो है जैसे कि मस्टर्ड ऑयल, जो सरसों का ऑयल है उसे हल्का गुनगुना करके उसमें थोड़ा सा लहसुन मिला के उससे आप मसाज कर सकते हो। आप हल्दी और पानी को मिला के, गुनगुने पानी में हल्दी मिला के उसका पेस्ट बना के उसका मसाज कर सकते हो। तो मस्टर्ड ऑयल का मसाज कर सकते हो, हल्दी का मसाज कर सकते हो। और थर्डली एक विक्स बेबी रब करके आजकल
एक प्रोडक्ट आने लग गया है, नया लॉन्च किया है विक्स ने, तो उससे भी काफ़ी आराम मिलता है। ये जो है इसमें भी काफ़ी सारी जड़ी बूटियों का ही मिक्सचर है। जड़ी बूटियों से क्या होता है कि एक तो एरोमा थेरेपी, उसमें जो स्मेल होती है वो बच्चे के नाक में जाके उसको नाक को खोल देती है। सेकेंडली कॉफ और कोल्ड से भी उसमें फाइट करती हैं ये जो सारी चीज़ें हैं, बिकॉज इम्यूनिटी बिल्ड करती हैं और एंटी इन्फेक्टिव होती हैं। तो ये तीनों चीज़ों से मसाज करना है। मसाज आप थोड़ा थोड़ा चेस्ट पे करिए और थोड़ा थोड़ा हथेलियों पे करिए और थोड़ा थोड़ा जो पैर की सोल्स हैं वहाँ करिए, थोड़ा थोड़ा माथे में और थोड़ा गले में करना है आपने मसाज। अगर चेस्ट मसाज की जो स्टेप्स हैं वो मेरी प्रीवियस वीडियो है, उसमें आप देख सकते हो। चेस्ट मसाज से अगर बच्चे को हल्का फुल्का निमोनिया भी होने वाला होता है तो वो चीज़ भी उसकी बाहर निकल के आ जाती है, बलगम बाहर निकल के आ जाता है। तो मसाज भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल स्टेप है। तो ये जो सारे स्टेप्स हैं इनकी आपने कॉम्बिनेशन करनी है। ऐसा नहीं है कि कोई एक स्टेप करने से आराम मिलेगा, इन सारे स्टेप्स की अगर आप कॉम्बिनेशन में इनको करते हैं तो आपके बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। और लास्ट चीज़ जो मैं आपको बोलना चाहूँगी, जब बच्चा रात को सोता है या दिन में भी अगर बच्चा सोता है तो उसके हेड के नीचे आपने 2 पिल्लोज एटलीस्ट रखने हैं। यानी कि हेड जो है वो अपनी लोअर बॉडी से ऊपर की तरफ होना चाहिए, ताकि जो भी म्यूकस ड्रेन होना है वो ड्रेन हो जाए और जो भी निमोनिया है वो भी ड्रेन हो जाएगा। ठीक है, तो एलिवेट करना है अपने हेड, इससे बच्चे को आराम मिलता है। और अगर बच्चा सीधा सोता है तो उसकी नोज ब्लॉक होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो रात को अगर सांस अच्छे से आएगी, हेड ऊपर रहेगा, तो उसकी नींद भी अच्छी रहेगी। और नींद अच्छी रहेगी तो बच्चे को स्ट्रेस कम होगी और उसकी बॉडी में जो हीलिंग हो रही है कोल्ड कॉफ की वजह से वो भी जल्दी हो जाएगी। अब लास्ट जो सेगमेंट है इस वीडियो का, इसमें मैं बात करना चाहती हूँ कि प्रिवेंशन की। तो प्रिवेंशन के लिए आप क्या कर सकते हो? कॉमन कोल्ड हर सीजन में बच्चे को, बारिश का सीजन शुरू हुआ नहीं कि या फिर मौसम बदला नहीं या ठंड का सीजन आया नहीं कि बच्चे को कॉमन कोल्ड हो जाती है। तो इसके लिए आपने क्या करना है? नंबर 1 इम्यूनिटी बिल्ड करके रखनी है बच्चे की। इम्यूनिटी बिल्ड करने के लिए जो भी रंग बिरंगे फ्रूट्स हैं, रंग बिरंगे सब्जियां हैं, ये सबसे बेस्ट है बच्चे की इम्यूनिटी बिल्ड करने के लिए। ड्राई फ्रूट्स हैं, ये सारी चीज़ें आपने बच्चे को हमेशा रेगुलर बेसिस पे खिलानी है। घी है, घी भी जब कोल्ड कॉफ है तब आपको नहीं देना है, लेकिन जब नॉर्मल है बच्चा तो घी बच्चे की इम्यूनिटी बिल्ड करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। सेकेंड चीज़ जो आपने करनी है, हैंड वॉश बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बच्चे को खाना खिलाने जा रहे हैं तो हैंड वॉश करिए। बच्चे बाहर से खेल के आ रहे हैं, मट्टी में खेल के आ रहे हैं तो उनका हैंड वॉश करिए। तो हैंड हाइजीन मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। थर्ड चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है, अगर फैमिली मेम्बर को या पास पड़ोस में किसी फ्रेंड को अगर कॉमन कोल्ड है, कोल्ड कॉफ चल रहा है, तो उससे अपने बच्चे को दूर रखिए। इसमें कोई शर्म फील करने की बात नहीं है। बच्चों में अगर सर्दी खांसी जुकाम हो जाता है बहुत ही ज़्यादा डेंजरस रूप धारण कर सकता है, निमोनिया जैसा रूप धारण कर सकता है। और एक बार निमोनिया हो गया तो फेफड़ों में जाके बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। तो इसलिए अगर किसी को भी कॉमन कोल्ड है, किसी को भी कोई किसी तरह की थोड़ी छोटी मोटी भी प्रॉब्लम है, तो अपने बच्चे को उससे आपने दूर रखना है। खान पीने में सफाई रखनी है, पानी को साफ सुथरा रखना है। तो ये सारी बेसिक प्रैक्टिसेस हैं जो कि बच्चे को आपको लॉन्ग टर्म बड़ी बड़ी बीमारियों से बचा सकती हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। एक और हेल्पफुल वीडियो के साथ मैं फिर से मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय। एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी कि इंस्टाग्राम पे मेरा हैंडल है मॉम की डायरी। अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ फॉलो अस देयर, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, इट इज़ अ रिक्वेस्ट। तो चलिए एक और हेल्पफुल वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। चलो बाय बाय।